डॉक्टर श्री प्रकाश बर्नवाल आपके बीच मैं आज जाड़े के दिन में जो विशेष रोग होता है उसके पर चर्चा करने के लिए आया हूं और वह रोग का नाम है खांसी और दमा। दमा हमारे समाज में वर्षों पहले से है और आज भी है और हम उस पर सभी सिस्टम वाले लगे हुए हैं कि कैसे हम कोल्ड एंड कफ का ट्रीटमेंट करें। तो आज आपको जानकर खुशी होगी कि पूरे विश्व में एक्यूप्रेशर से दमा और खांसी इसलिए ठीक हो जा रहा है कि ये सीधे ऑर्गन से इफेक्ट डालते हुए काम करता है। पहले मैं बता चुका हूँ पिछले एपिसोड में कि हम लोग रोग से संबंधित पॉइंट पर प्रेशर देते हैं तो हमारे शरीर में एक इसी तरह का लंग्स होता है और लंग्स के काम नहीं करने से खांसी और दमा हो जाता है। तो जैसे हम अपने घर के एडजस्ट फैन से गर्मी को निकालते हैं उसी तरह से हमारे शरीर के बीच का जो लंग्स है वह अपने अंदर जो विजातीय पदार्थ से टॉक्सिन कहते हैं निकालने के लिए एडजस्ट फैन का जैसा काम करता है, जिसे हम लोग समझते हैं कि ये सर्दी हो गया, ये जुकाम हो गया, ये कुछ बाहर निकल रहा है जिसको दबाने के लिए हम एंटीबायोटिक दवाइयाँ खा लेते हैं जो कि सबसे नुकसानदायक है, क्योंकि जो चीज़ शरीर से स्वतः निकलने का काम करता है हमारा शरीर है वह सब चीज़ों को निकालता है। तो हम दमा के पेशेंट को अपने हथेली के बिचली अंगुली जैसे मध्यमा अंगुली से 2 अंगुल नीचे जाएंगे तो यहाँ पर एक पॉइंट मिलेगा जहाँ दाबने पर दमा और खांसी के मरीजों को छूने पर दर्द होने लगेगा। अगर यहाँ छूने पर दर्द हो रहा है तो समझेंगे कि उन्हें खांसी और दमा है। तो आप इस विधि से एक्यूप्रेशर के माध्यम से आपने जाना कि पेशेंट को, इस व्यक्ति को दमा या खांसी है, पुनः हम उसी पॉइंट पर यानी अस्थमा के मरीज को, कफ के मरीज को हम लंग्स के पॉइंट पर प्रेशर देंगे। वही विधि होगी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज और प्रेशर, तीनों प्रकार की विधि देने से हम 3 सीटिंग देंगे सुबह और शाम, यानी 6 बार हम ट्रीटमेंट करेंगे और देखेंगे कि उनका दमा या खांसी 80% इस पॉइंट से कम हो जाता है और तब हम मध में छोड़ा मिलाकर सेवन देंगे जिससे उनके नासिका का जो रक्त है इससे अपना ढीला होगा और जो भी हम मध और छोड़ा लेंगे उसका प्रयोग यहाँ तक करेंगे और सुबह 5 तुलसी का पत्ता और 1 लहसुन चबाएंगे और उसी समय दोनों हाथों के इस पॉइंट पर 5-5 बार दाबेंगे जिससे हमारे खांसी और दमा में राहत मिलेगा। और यदि राहत मिल रहा है तो आप समझिए कि एक्यूप्रेशर से आपका रोग जा सकता है। आप रोग को निदान के लिए पुनः आप करमनी रोड कुचायकोट स्थित मां एक्यूप्रेशर सेंटर में पहुंचें, जहां आपके डॉक्टर श्री प्रकाश बर्नवाल, डॉक्टर वंदना शर्मा, डॉक्टर रामानुज प्रसाद, डॉक्टर निशा जी रहेंगी और आपके दमा को छू मंतर करके ठीक कर देंगी। धन्यवाद।